और टीकमगढ़ से इस वक्त की बड़ी खबर मिल रही है। पुनर्विकसित टीकमगढ़ रेलवे स्टेशन का शुभारंभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली माध्यम से किया शुभारंभ। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की मौजूदगी में हुआ शुभारंभ। अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत विकसित स्टेशन का पुनर्विकास बुंदेलखंड के लिए बड़ी उपलब्धि है। क्षेत्र में व्यापार पर्यटन गतिविधियों को मिलेगा बढ़ावा। टीकमगढ़ के नए रेलवे स्टेशन के लोकार्पण की बधाई। यशस्वी प्रधानमंत्री के माध्यम से 20 राज्यों के 75 से ज्यादा स्टेशनों का लोकार्पण हुआ। ये रेलवे का एक तरह से अमृत काल है। देश के सभी स्टेशनों पर जिस प्रकार से काम चल रहा है, आज तो हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत हुई। ये दुनिया के गिने चुने देश में ही है।